अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नौशीज़ किचन। आज हम बनाने लगे हैं बहुत ही मज़ेदार सी स्नैक रेसिपी। इसे हम पिज़्ज़ा पॉकेट भी कह सकते हैं या फिर हम इसे ब्रेड पॉकेट भी कह सकते हैं। बहुत मज़े की बनती है और स्पेशली बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बेहतरीन आइडिया है। हम एक ही जैसे पकौड़े समोसे बनाकर तंग आ जाते हैं, तो थोड़ी सी डिफरेंट रेसिपी ट्राई करनी चाहिए। चलें फिर हम अपनी रेसिपी आज स्टार्ट करते हैं।